सर्दी खांसी और जुकाम का मौसम आ चुका है और इस दौरान हमें अपनी सेहत का खास ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। इस मौसम में हमारी डाइट को सही बनाकर हम इन बीमारियों से जल्दी उबर सकते हैं और अपनी इम्यूनिटी को भी मजबूत कर सकते हैं। सबसे पहले सर्दी जुकाम के दौरान लिक्विड्स का सेवन बहुत जरूरी है, जैसे कि आप सूप पी सकते हैं जो गले को आराम देने के साथ साथ आपके शरीर को भी हाइड्रेट रखता है। अगर गले में खराश या दर्द हो तो सूप पीने से राहत मिलती है और ये गले से बलगम निकालने में भी मदद करता है। इसके अलावा कुछ खास चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें जो एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी से भरपूर होती है। इनमें अदरक, शहद, लहसुन, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च शामिल है जो मौसमी बीमारियों से लड़ने में मदद करती है और शरीर को जल्दी ठीक होने में सहायक होती है। हल्दी को भी आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें क्योंकि ये शरीर को अंदर से मजबूत करती है और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। शहद का सेवन गुनगुने पानी में किया जा सकता है जो गले को सुकून देता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। हालांकि जिन लोगों को डायबिटीज है या शुगर की प्रॉब्लम है उन्हें शहद से बचना चाहिए। इस दौरान शराब और कैफीन से भी दूर रहना चाहिए क्योंकि ये शरीर को डिहाइड्रेट कर सकते हैं और शरीर में पानी की कमी कर सकते हैं जो सर्दी खांसी को बढ़ा सकता है। इसके अलावा ज्यादा मीठा, फैटी या नमकीन खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि ये हमारी सेहत को और खराब कर सकते हैं। तो इस सर्दी के मौसम में अपनी डाइट का ख्याल रखें, सही चीजें खाएं और इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर आप सर्दी, खांसी और जुकाम को जल्दी ठीक कर सकते हैं। बाकी ऐसी और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। सर्दी, खांसी और जुकाम का मौसम आ चुका है और इस दौरान हमें अपनी सेहत का खास ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। इस मौसम में हमारी डाइट को सही बनाकर हम इन बीमारियों से जल्दी उबर सकते हैं और अपनी इम्यूनिटी को भी मजबूत कर सकते हैं। सबसे पहले सर्दी जुकाम के दौरान लिक्विड्स का सेवन बहुत जरूरी है, जैसे कि आप सूप पी सकते हैं जो गले को आराम देने के साथ साथ आपके शरीर को भी हाइड्रेट रखता है। अगर गले में खराश या दर्द हो तो सूप पीने से राहत मिलती है और ये गले से बलगम निकालने में भी मदद करता है। इसके अलावा कुछ खास चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें जो एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी से भरपूर होती है। इनमें अदरक, शहद, लहसुन, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च शामिल है जो मौसमी बीमारियों से लड़ने में मदद करती है और शरीर को जल्दी ठीक होने में सहायक होती है। हल्दी को भी आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें क्योंकि ये शरीर को अंदर से मजबूत करती है और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। शहद का सेवन गुनगुने पानी में किया जा सकता है जो गले को सुकून देता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। हालांकि जिन लोगों को डायबिटीज है या शुगर की प्रॉब्लम है उन्हें शहद से बचना चाहिए। इस दौरान शराब और कैफीन से भी दूर रहना चाहिए क्योंकि ये शरीर को डिहाइड्रेट कर सकते हैं और शरीर में पानी की कमी कर सकते हैं जो सर्दी खांसी को बढ़ा सकता है। इसके अलावा ज्यादा मीठा, फैटी या नमकीन खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि ये हमारी सेहत को और खराब कर सकते हैं। तो इस सर्दी के मौसम में अपनी डाइट का ख्याल रखें, सही चीजें खाएं और इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर आप सर्दी, खांसी और जुकाम को जल्दी ठीक कर सकते हैं। बाकी ऐसी और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। सर्दी, खांसी और जुकाम का मौसम आ चुका है और इस दौरान हमें अपनी सेहत का खास ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। इस मौसम में हमारी डाइट को सही बनाकर हम इन बीमारियों से जल्दी उबर सकते हैं और अपनी इम्यूनिटी को भी मजबूत कर सकते हैं। सबसे पहले सर्दी जुकाम के दौरान लिक्विड्स का सेवन बहुत जरूरी है, जैसे कि आप सूप पी सकते हैं जो गले को आराम देने के साथ साथ आपके शरीर को भी हाइड्रेट रखता है। अगर गले में खराश या दर्द हो तो सूप पीने से राहत मिलती है और ये गले से बलगम निकालने में भी मदद करता है। इसके अलावा कुछ खास चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें जो एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी से भरपूर होती है। इनमें अदरक, शहद, लहसुन, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च शामिल है जो मौसमी बीमारियों से लड़ने में मदद करती है और शरीर को जल्दी ठीक होने में सहायक होती है। हल्दी को भी आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें क्योंकि ये शरीर को अंदर से मजबूत करती है और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। शहद का सेवन गुनगुने पानी में किया जा सकता है जो गले को सुकून देता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। हालांकि जिन लोगों को डायबिटीज है या शुगर की प्रॉब्लम है उन्हें शहद से बचना चाहिए। इस दौरान शराब और कैफीन से भी दूर रहना चाहिए क्योंकि ये शरीर को डिहाइड्रेट कर सकते हैं और शरीर में पानी की कमी कर सकते हैं जो सर्दी, खांसी को बढ़ा सकता है। इसके अलावा ज्यादा मीठा, फैटी या नमकीन खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि ये हमारी सेहत को और खराब कर सकते हैं। तो इस सर्दी के मौसम में अपनी डाइट का ख्याल रखें, सही चीजें खाएं और इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर आप सर्दी, खांसी और जुकाम को जल्दी ठीक कर सकते हैं। बाकी ऐसी और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। सर्दी, खांसी और जुकाम का मौसम आ चुका है और इस दौरान हमें अपनी सेहत का
खास ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। इस मौसम में हमारी डाइट को सही बनाकर हम इन बीमारियों से जल्दी उबर सकते हैं और अपनी इम्यूनिटी को भी मजबूत कर सकते हैं। सबसे पहले सर्दी जुकाम के दौरान लिक्विड्स का सेवन बहुत जरूरी है, जैसे कि आप सूप पी सकते हैं जो गले को आराम देने के साथ साथ आपके शरीर को भी हाइड्रेट रखता है। अगर गले में खराश या दर्द हो तो सूप पीने से राहत मिलती है और ये गले से बलगम निकालने में भी मदद करता है। इसके अलावा कुछ खास चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें जो एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी से भरपूर होती है। इनमें अदरक, शहद, लहसुन, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च शामिल है जो मौसमी बीमारियों से लड़ने में मदद करती है और शरीर को जल्दी ठीक होने में सहायक होती है। हल्दी को भी आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें क्योंकि ये शरीर को अंदर से मजबूत करती है और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। शहद का सेवन गुनगुने पानी में किया जा सकता है जो गले को सुकून देता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। हालांकि जिन लोगों को डायबिटीज है या शुगर की प्रॉब्लम है उन्हें शहद से बचना चाहिए। इस दौरान शराब और कैफीन से भी दूर रहना चाहिए क्योंकि ये शरीर को डिहाइड्रेट कर सकते हैं और शरीर में पानी की कमी कर सकते हैं जो सर्दी खांसी को बढ़ा सकता है। इसके अलावा ज्यादा मीठा, फैटी या नमकीन खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि ये हमारी सेहत को और खराब कर सकते हैं। तो इस सर्दी के मौसम में अपनी डाइट का ख्याल रखें, सही चीजें खाएं और इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर आप सर्दी, खांसी और जुकाम को जल्दी ठीक कर सकते हैं। बाकी ऐसी और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। सर्दी, खांसी और जुकाम का मौसम आ चुका है और इस दौरान हमें अपनी सेहत का खास ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। इस मौसम में हमारी डाइट को सही बनाकर हम इन बीमारियों से जल्दी उबर सकते हैं और अपनी इम्यूनिटी को भी मजबूत कर सकते हैं। सबसे पहले सर्दी जुकाम के दौरान लिक्विड्स का सेवन बहुत जरूरी है, जैसे कि आप सूप पी सकते हैं जो गले को आराम देने के साथ साथ आपके शरीर को भी हाइड्रेट रखता है। अगर गले में खराश या दर्द हो तो सूप पीने से राहत मिलती है और ये गले से बलगम निकालने में भी मदद करता है। इसके अलावा कुछ खास चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें जो एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी से भरपूर होती है। इनमें अदरक, शहद, लहसुन, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च शामिल है जो मौसमी बीमारियों से लड़ने में मदद करती है और शरीर को जल्दी ठीक होने में सहायक होती है। हल्दी को भी आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें क्योंकि ये शरीर को अंदर से मजबूत करती है और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। शहद का सेवन गुनगुने पानी में किया जा सकता है जो गले को सुकून देता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। हालांकि जिन लोगों को डायबिटीज है या शुगर की प्रॉब्लम है उन्हें शहद से बचना चाहिए। इस दौरान शराब और कैफीन से भी दूर रहना चाहिए क्योंकि ये शरीर को डिहाइड्रेट कर सकते हैं और शरीर में पानी की कमी कर सकते हैं जो सर्दी, खांसी को बढ़ा सकता है। इसके अलावा ज्यादा मीठा, फैटी या नमकीन खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि ये हमारी सेहत को और खराब कर सकते हैं। तो इस सर्दी के मौसम में अपनी डाइट का ख्याल रखें, सही चीजें खाएं और इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर आप सर्दी, खांसी और जुकाम को जल्दी ठीक कर सकते हैं। बाकी ऐसी और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। सर्दी, खांसी और जुकाम का मौसम आ चुका है और इस दौरान हमें अपनी सेहत का खास ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। इस मौसम में हमारी डाइट को सही बनाकर हम इन बीमारियों से जल्दी उबर सकते हैं और अपनी इम्यूनिटी को भी मजबूत कर सकते हैं। सबसे पहले सर्दी जुकाम के दौरान लिक्विड्स का सेवन बहुत जरूरी है, जैसे कि आप सूप पी सकते हैं जो गले को आराम देने के साथ साथ आपके शरीर को भी हाइड्रेट रखता है। अगर गले में खराश या दर्द हो तो सूप पीने से राहत मिलती है और ये गले से बलगम निकालने में भी मदद करता है। इसके अलावा कुछ खास चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें जो एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी से भरपूर होती है। इनमें अदरक, शहद, लहसुन, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च शामिल है जो मौसमी बीमारियों से लड़ने में मदद करती है और शरीर को जल्दी ठीक होने में सहायक होती है। हल्दी को भी आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें क्योंकि ये शरीर को अंदर से मजबूत करती है और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। शहद का सेवन गुनगुने पानी में किया जा सकता है जो गले को सुकून देता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। हालांकि जिन लोगों को डायबिटीज है या शुगर की प्रॉब्लम है उन्हें शहद से बचना चाहिए। इस दौरान शराब और कैफीन से भी दूर रहना चाहिए क्योंकि ये शरीर को डिहाइड्रेट कर सकते हैं और शरीर में पानी की कमी कर सकते हैं जो सर्दी, खांसी को बढ़ा सकता है। इसके अलावा ज्यादा मीठा, फैटी या नमकीन खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि ये हमारी सेहत को और खराब कर सकते हैं। तो इस सर्दी के मौसम में अपनी डाइट का ख्याल रखें, सही चीजें खाएं और इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर आप सर्दी, खांसी और जुकाम को जल्दी ठीक कर सकते हैं। बाकी ऐसी और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। सर्दी, खांसी और
जुकाम का मौसम आ चुका है और इस दौरान हमें अपनी सेहत का खास ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। इस मौसम में हमारी डाइट को सही बनाकर हम इन बीमारियों से जल्दी उबर सकते हैं और अपनी इम्यूनिटी को भी मजबूत कर सकते हैं। सबसे पहले सर्दी जुकाम के दौरान लिक्विड्स का सेवन बहुत जरूरी है, जैसे कि आप सूप पी सकते हैं जो गले को आराम देने के साथ साथ आपके शरीर को भी हाइड्रेट रखता है। अगर गले में खराश या दर्द हो तो सूप पीने से राहत मिलती है और ये गले से बलगम निकालने में भी मदद करता है। इसके अलावा कुछ खास चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें जो एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी से भरपूर होती है। इनमें अदरक, शहद, लहसुन, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च शामिल है जो मौसमी बीमारियों से लड़ने में मदद करती है और शरीर को जल्दी ठीक होने में सहायक होती है। हल्दी को भी आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें क्योंकि ये शरीर को अंदर से मजबूत करती है और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। शहद का सेवन गुनगुने पानी में किया जा सकता है जो गले को सुकून देता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। हालांकि जिन लोगों को डायबिटीज है या शुगर की प्रॉब्लम है उन्हें शहद से बचना चाहिए। इस दौरान शराब और कैफीन से भी दूर रहना चाहिए क्योंकि ये शरीर को डिहाइड्रेट कर सकते हैं और शरीर में पानी की कमी कर सकते हैं जो सर्दी खांसी को बढ़ा सकता है। इसके अलावा ज्यादा मीठा, फैटी या नमकीन खाने से भी बचना चाहिए क्योंकि ये हमारी सेहत को और खराब कर सकते हैं। तो इस सर्दी के मौसम में अपनी डाइट का ख्याल रखें, सही चीजें खाएं और इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर आप सर्दी, खांसी और जुकाम को जल्दी ठीक कर सकते हैं। बाकी ऐसी और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।